चलिए और भोपाल से जुड़ी हुई बड़ी खबर की ओर रुख कर लेंगे, जहां आपको बताते चलें कि बारिश की वजह से अंतिम संस्कार में परेशानी हो रही है। बल्लियां टीन लगाकर लोगों को अंतिम संस्कार करना पड़ रहा है। ग्राम पंचायत चौपड़ा कला का ये मामला है। दरअसल भीषण बारिश इस समय मध्य प्रदेश में दर्ज की जा रही है। अगर राजधानी भोपाल की बात करें तो कभी रुक रुक कर तो कभी तेज बारिश का दौर जारी है और ऐसे में अब अंतिम संस्कार में लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।